से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं डॉक्टर राना असदुल्ला ख़ान AU के फार्मेसी अद्वियात वाले पिछले 40 साल से होम्योपैथिक और इंसानियत की खिदमत में आपकी खिदमत कर रहा हूँ। आज हम बात करेंगे खांसी की। आपके जब कोई पेशेंट आता है खांसी का कोई भी, सबसे पहले आप पूछें खुश्क खांसी है अगर, तो आप ब्रायोनिया देंगे 200। खुश्क खांसी है। अगर मरीज़ जैसे फोम में से सांस ले रहा है, सांस खींच के ले रहा है, तो आप स्पोंजिया देंगे। अगर खरखराहट है, सीने में जकड़न है, बलगम नहीं निकलती, तो एंटीमोनियम टाड़ देंगे। अगर गले की खराश की वजह से खांसी है, जैसे बाज़ मरीज़ करता हर वक्त करते रहते हैं, गले की खराश के साथ खांसी है, तो र्यूमेक्स देंगे। अगर मरीज़ को खांसी के साथ गोता है, जैसे गोते में चला जाता मरीज़ खांसते खांसते, तो उसको हम ड्रोसरा देंगे। फिर आ जाता है हर किस्म की खांसी में आप एंटीमोनियम सल्फ दे सकते हैं। दूसरी दवाई अगर बलगमी खांसी है तो आप एपिकाक दे सकते हैं। अगर मरीज़ घूंट घूंट पानी पीता है, साथ खांसी है, तो आर्सेनिक एल्बम देंगे। अब इन दवाइयों में से आपने देखना है कि आपके मरीज़ के साथ कौन सी सिम्टम्स मिलती हैं। तो अगर आप 2 दवाइयाँ निकालते हैं तो सुबह शाम दें, अगर 3 दवाइयाँ निकालते हैं तो सुबह दोपहर शाम दें। यानी कि एंटीमोनियम सल्फ तो आपने देनी है, वो हर किस्म की खांसी के लिए है। अब आपने देखना खुश्क खांसी है, बलगमी खांसी है, दौरे वाली खांसी है, तो उसके मुताबिक आपने दवाई एडजस्ट करनी है। एपिकाक भी हर किस्म की खांसी के लिए काम आती है, और ये दमे ने ना वक्ती फ़ायदे के लिए गोली जैसा काम करती है। अगर आपके पास दमे का कोई मरीज़ आता है, आप 1 mg की एपिकाक की खुराक दे दें एज़ ए वक्ती फ़ायदा के लिए, बाद में उसका आप ट्रीटमेंट शुरू कर दें। वो मैं नेक्स्ट इंशाल्लाह वीडियो में आपको दमे की तफसील से अद्वियात बताऊँगा। अब ये हो गई हमारी खांसी की अद्वियात। इंशाल्लाह फ़ौरी 1-2 दिन में मरीज़ को खांसी का आराम आ जाएगा। वक्ती तौर पे उसको खट्टी और ठंडी अशिया का परहेज़ दें। इंशाल्लाह फ़ौरी मेडिसिन काम करेंगी और मरीज़ खुश हो जाएगा।